Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear subscribers and viewers. I hope you all will be in your good health and inshallah you will be enjoying the good days of your life. Today I have to discuss the pronunciation of the. तो आज हमने ये सीखना है कि हमने ग्रामेटिकली जो आर्टिकल है जिसे दी भी बोलते हैं दा भी बोलते हैं उसको हमने प्रोनाउंस कैसे करना है। तो फॉर दिस पर्पस यू मस्ट हैव द नॉलेज अबाउट द प्रोनाउंसिएशन कि प्रोनाउंसिएशन होती क्या है। सबसे पहले आपके पास इसका इल्म होना ज़रूरी है। तो प्रोनाउंसिएशन इज़ एक्चुअली द वे टू साउंड द वर्ड्स। प्रोनाउंसिएशन जो है वो हमने ये एक ऐसा तरीक़ाकार है कि अल्फाज को हमने बोलना कैसे है। यहाँ पे हम देखते हैं कि मोस्ट ऑफ द प्रोफेसर्स even highly educated persons when they are reading a text and they come to read this word the, so sometimes they call it as the and sometimes as the, but I don't think so that they have the certain reason behind its pronunciation. बाज़ दफ़ा लोगों को नहीं पता होता कि वो इसी दी को जो है वो कभी दा बोल रहे होते हैं और कभी दी बोल रहे होते हैं। तो टुडे आई हैव टू डिस्कस दैट व्हाट इज़ द एक्चुअल रीज़न बिहाइंड द प्रोनाउंसिएशन ऑफ दिस आर्टिकल दी when we are to pronounce the as the and the as the. So let's get start. आपने बस एक छोटी सी बात जो माइंड में रखनी है कि होता ये है कि दी को हम जो है वो दी तब बोलते हैं व्हेन दी इज़ प्लेस्ड बिफोर अ वॉवल। जब भी वॉवल से पहले दी आ जाए तो उसको हमने दी बोलना है। लाइक दी एप्पल, एप्पल में ए जो है वो वॉवल है तो वॉवल से पहले दी आया है तो इसको हम दी बोलेंगे तो दी एप्पल होगा। ठीक है, अब देखते हैं कि वॉवल्स क्या होते हैं। तो वॉवल्स आपको पता है कि देयर आर 5 वॉवल्स ए ई आई ओ एंड यू। अब हम बात करते हैं व्हेन एंड व्हेन। अब इसको दा कब कहते हैं? एंड व्हेन बिफोर कॉन्सोनेंट। जब भी कभी दी जो है वो कॉन्सोनेंट से पहले आ जाए तो हम उसको दा बोलते हैं। जैसे द टेबल, तो अब टेबल में टी जो है वो ये कॉन्सोनेंट है तो कॉन्सोनेंट से पहले जो है वो दी का इस्तेमाल हो रहा है, आर्टिकल का इस्तेमाल हो रहा है तो हमें इसे द टेबल पढ़ना होगा। अगेन आई एम गोइंग टू रिपीट द एप्पल। एप्पल इज एक्चुअली स्टार्टिंग विद द वॉवल, सो वॉवल से पहले जो है वो अगर दी आए तो हम उसे दी बोलेंगे। और टेबल में टी जो है वो कॉन्सोनेंट है तो कॉन्सोनेंट से पहले जो है वो दी आए तो हम उसको दा बोलेंगे। सो प्लीज़ आई डू रिक्वेस्ट टू ऑल माई respected viewers and subscribers to please go on sharing my YouTube channel videos and don't forget to press the bell icon button. In this way you will get every notification from my side when I upload my video. Thank you so much. Thank you so much for staying with me. Take much care of yourself. Allah Hafiz.